गाड़ी वाला भीड़ फुल है लेकिन बेकार हालत है। वो गाड़ी लगी हमारी, देखो नीचे का रोड, ख़त्म कहानी इसकी। हालांकि है आपको दिखाते हैं आगे जाके कि हम जब डलवाएंगे वहाँ पे कितना टाइम लगता है दोनों। अभी देखो आगे जाके होता क्या है, मिलते हैं फिर। आ गया हमारा बंदा रोड लेके आगे। रोड अभी चेंज किया है, अभी जाके देखते हैं इसको फिट होता है कि नहीं है दोनों। हाँ चलो आए, अभी फिटिंग के लिए फिटिंग कर रहा है भाई। यहाँ पे सब काम बाइक के होते। दोनों बेकार हालत हो गई, बहुत कड़क है आज भाई, लगा है काम पे दोनों भाई। बेकार हालत गर्मी से। बैठा ना भाई, काम फिट हो गया। चलो